एसपीज किचन एंड होम अप्लायंसेस में आपका स्वागत है। देखिए, आपके घर में, आपके किचन में जो भी अप्लायंसेस है, फ्रिज होता है, कूलर होता है, ग्राइंडर होता है, इस तरह से किचन में बहुत सारे मशीन्स होते हैं। आपके हो अप्लायंसेस बहुत सारे होते हैं, उसका हीटर होता है, कूलर होता है। वो जो सभी अप्लायंसेस है, उनकी सर्विसेज आप हमारी सहायता से आसानी से पा सकते हो। देखिए, अभी आपको क्या करना है, अभी इस वीडियो के नीचे जाना है, आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी, आपका एड्रेस और आपको कौन सी सर्विस चाहिए। आपका फ्रिज, कूलर, वाटर हीटर, जो भी अप्लायंसेस है, जो भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है, जो भी ख़राब हुई है, उनमें आपको रिपेयरिंग चाहिए, आपको कौन सी सर्विस चाहिए, अभी आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करके पोस्ट करनी है। हम आपकी जो पोस्ट है, आपके शहर में हमारे जितने भी रजिस्टर्ड किचन एंड होम अप्लायंसेस सर्विसेज हैं, जितने भी सर्विसेज हैं, उनको हम SMS के ज़रिए, ईमेल्स के ज़रिए भेज देंगे। वो आपसे कॉल करेंगे, कांटेक्ट करेंगे, आपको क्या प्रॉब्लम है वो समझ लेंगे फ़ोन पर, और कितना खर्चा आएगा इसका कोटेशन भी आपको दे देंगे। जो भी हमारी सर्विस जो है कम से कम पैसे में अच्छी से अच्छी सर्विस देने का वादा करती है, उनसे आप अपनी सर्विस पा सकते हो और आसानी से आपके घर में आपके जितने भी अप्लायंसेस हैं, वो कंटिन्यूसली कोई भी प्रॉब्लम आए आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। और शहर के जितने भी किचन एंड होम अप्लायंसेस सर्विस दे सकते हैं, उनसे मैं अपील करता हूँ कि अभी आपको इस वीडियो के नीचे जाना है और आपको आपका नाम, आपकी सर्विसेज का नाम, आपकी मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी, आपका एड्रेस और आप कौन कौन सी सर्विसेज दे सकते हैं, इसकी डिटेल जानकारी इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करके पोस्ट करनी है। हम आपको कंटिन्यूसली SMS के ज़रिए, ईमेल्स के ज़रिए ऑर्डर्स भेजते रहेंगे। आप उनसे कांटेक्ट करके आप अपना बिजनेस कर सकते हो और आपका बिजनेस इस तरह से चला सकते हो और आसानी से